ये देखो अबू बकर भाई, हमारा पास हीटर पहुंच गया ना, वो भी जबरदस्त टावर वाला हीटर है ना, हर तरफ घुमा भी सकते, उस पर कोई चीज गर्म करते हैं, पकाते हैं, ये चूल्हे का काम भी कर सकते हैं ना, जबरदस्त चीज है ना, हर तरफ घुमा, सोलर पे भी चला सकते, बिजली भी चला सकते ना, इसी तरह भी काम करते हैं, जबरदस्त चीजें, किसी बंदा भी चाहे हमारे पास अवेलेबल मिल जाएगा। ये गिर गया ऑटोमेटिक बन होते ना, 1000 वाट भी चला सकते, 2000 वाट भी चला सकते ना, इसी तरह भी इसमें ऊपर कोई चीज गर्म करते वो भी कर सकते हैं, ये खुद हर तरफ घुमाता भी, ये देखो ना, किसी बंदा भी चाहे हजरत नबी खाकसार इलेक्ट्रॉनिक्स, किरानो मार्केट, जी ब्लॉक 5 नंबर दुकान है। व्हाट्सएप नंबर है 0334 19 4000 और 7। जबरदस्त चीज, एक नंबर क्वालिटी।